langsung keserang jatuhnya kok berang kok tuh mah anglo nih lagi tonggo orupa teh rumah tini deh kok tuh marah mengha jumperan nih hor nangai kumpulin palno kami tapla jaka Kuai tulah sihur mayung bekerin kami wa thangis sal kisah sekang jin ferni hor nangai kumpulin palno kami tapla jaka Palong bisingo kumburi freeze tongo, teigana wo rabar bagan tongmani, arubo hor nangai kamka. Kumburi falnogo, 12 lakh hai rang marini manai kamka. Palong kamzama kok tongmani, tangi naika, deputy CM Onimes Deverma. Koglam salai edisi haponi bekakti, jesuk suwana pantongo, borokno, cobacu renai hanai, kogruka, deputy CM. Nabi tolong lomo tsungbili tangguru no kamka. Lomo tani edisi केंद्र ने एक अंश है विधानसभा का उमो कल्याणपुर प्रमुख नगर विधानसभा ने कैसा पार्ट है और बरोक जैसे हम मूल्य तो लख लख टाका नहीं माने काम कैसे खूब समूह तो कारण भी शॉर्ट सर्किट रोकू नौ खाने तो उन बारी नहीं करने कोनो बरोक ना संदेह देता हूँ अंशन का बरोक तो बरोक साउ कोनो बरोक और काम थी घटना है हम सालों काम होने चाहिए सरकारी बाबे जटर सिनी क्लाइन्या नंगमनी डेफिनेटली संगाबो क्लाइने सब जोनल चेयरमैन एवं जोनल ने वाइस चेयरमैन बानी लोगी न तोंगो सब जेड डीओ ने बिशिंग पे कैसे एनक्वायरिंग तो एनक्वायरी क्लाइ परोक सरकारी रिपोर्ट दी तो तार परे कि टीएडीसी हापांग বরণ যত হেল্প লাই মানু 100% তো চাই ইন্স্যুরেন্স কোম্পানি যে 100% রিকভারি রিমাই কিন্তু অন্তত বড় দোকান টাঙ্গিটি সানান বাগে যা যা নাংমানি কাছে দ্বারা হেল্প লাইন বাগে চাই তো অমন এবং তাবো তো তে খাম থাম মানি তো তে উদ্ধার খেয়েতে কোনো লামা করি ইয়াবা বং দোকান সংসানি বাগে বরণ চুবাচু এডিসি হাফাং আমি অব দোকান খামা হিসে তো আবো বাহিতে খামটা আঙ্গো সাই মালি আছে আর একটা তিনটা খাই জরাও খুঁবস দোকান খাবো দোকান দোকান হিতে খুঁবরে আর কি দত দোকান ফ্রিজ তো ফ্রিজ হবে খামাই কা ফ্রিজ তঙ্গো এমনে তিনটা দোকান ফ্রিজ তঙ্গো খামবাই কি আবো গা ফায়ার সার্ভিস সঙ্গে সাহা কানর ফায়ার সার্ভিস সঙ্গে সাহ কা সাহর মানি অব হাই তাম তাম ফাজার ফাজার মানে দোকান আনে মাইরং গন্ডা গাইতাই ও ইয়াই সমস আবো হাই রক্তা পারানি বামু কে তুমি থাকে তুমি বের মা কুঞ্চা হিকাই ও বের মা আকরাম রক্তঙ্গ দোকান মাইরং নি মুংতাম দোকান মালিক গাই আং বিপুল দেবর্মা গাই তাই আন বাবানি ন খিরো দেবর্মানি গাই তে কেসা অনুতম দেবর্মা গাই তে কেসা ও অবিশরণ দেবর্মা বপারও খামানে বপার পারা হিংকাই ম মাইং বেখরেং পারা হিংকাই সি ম পুস্ততি সিংকাই ইয়াং শান্তিনগর ইয়াং কল্যাণপুর নিন দোকান খামানতে সরকারি বড় রকম এডিসি গভর্নমেন্ট বড় রকম ফানা রাজ্য সরকারি বড় রকম ফানা কেবদা ফাইনে পেগা পার্টি নেতা রকম ফানা পার্টি নেতা তো এক কেব খায়া কো তিনি ফুকা সিনি ডিপুটি সিএম অনিয়ে সার ফুকা টিপ্রাসারংনি মাথা সপ্তাহনি বাগে দিল্লিও থাঙ্গে মন্ত্রী বখরকাই কুকুন কেন্দ্র মন্ত্রী বাই কগ্রাম সালাইনাই ডিইউআইআরপিসি বাই আরপিআই গদিক বিশিরময় ত্রিপুরা হাসতে লোকচংলাই দা বাল হাকতর বাই কৃমানি ইয়াগুল হাসনি টিপ্রাসারক জুদা জুদা থুরুম বদল বাই কৃঙ্গাই বাইথনি মানথাই সপ্তাহনি বাগে জবা ক্লাইফানো তাবুস জুদাতে সয়তে টিপ্রাসারক বাগে লামাস নামজাগে হনে টিপ্রাসাউনি জুদা জুদা মান্থ শক্তি দেলিও থাঙ্গে মন্ত্রী বকর্তে কুবুনি কেন্দ্র মন্ত্রী বাই মালাই কগলাম সালাইনাই টিইউ আইআরপিসি বাই আরপিআই সাংসল আগতলা প্রেস ক্লাব কক্ষমিরপ নি পান্ডা খাই শাখা টিইউ আইআরপিসি তে আরপিআই আর মঞ্জাকা অবজারভার আসপার পেতেল ওয়ার্কিং প্রেসিডেন্ট অনন্ত দেববর্মা জেনারেল সেক্রেটারি জিতেন দেববর্মা ইউথ কনভেনার অমিত দেববর্মা কর্ষ পহলে সবসে পহলে শুভ সন্ধ্যা সবি প্রেস কে সামাজিক ভাইয়ো কো
बहुत बहुत शुभकामनाएं और धन्यवाद। आप अपना कीमती समय लेके आज त्रिपुरा आरपीआई स्टेट कमेटी की तरफ से आज एक सामाजिक सम्मेलन का आयोजन किया गया है। एक प्रमुख विषयों को लेकर आरपीआई ने कई दिन से आवाज़ अपनी उठाई थी, मांग की थी, और सेंसिटिव मुद्दों को लेकर आप सभी सामाजिक भाई तो हमसे जुड़े हुए थे। बहुत सारे डेपुटेशंस के माध्यम से, रैलीज के माध्यम से आपने कवरेज भी देखा है, और कुछ दिन पहले 1 और 2 नवंबर को हमने डेमोन्स्ट्रेशन भी किया है। तो कुछ प्रमुख मुद्दों को जो राज्य के जनहित को प्रभावित करती है, ऐसी कुछ चीज़ों को हमने लिया था, जिसमें प्रमुख रूप से हमने जो ट्राइबल एरियाज में जनजाति भाइयों के विकास के लिए डायरेक्ट फंडिंग की बात की थी, कुछ अनएम्प्लॉयमेंट इश्यूज़ को लेके, लाइवलीहुड को लेके, और रिस्टोरेशन ऑफ गवर्नमेंट रिक्रूटमेंट टू द फाइनल कंप्लीशन, ये सारी चीज़ों को लेके कुछ इश्यूज उठाए थे। उसके दिशा में एक सकारात्मक पहल, एक पॉजिटिव इनिशिएटिव पार्टी की तरफ से, जो हमने बीच बीच में कहा भी था कि इसको नेशनल लेवल पे हम ले जाएंगे, तो एक पॉजिटिव डेवलपमेंट इसमें ये है कि माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष और पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और केंद्रीय मंत्री माननीय रामदास अठावले जी आरपीआई के, इनके नेतृत्व में पार्टी और इनकी अध्यक्षता में, मार्गदर्शन में आज त्रिपुरा स्टेट कमेटी जो काम कर रही है, हमारे राज्य के माननीय अध्यक्ष श्री सत्यजीत दास जी मेरे लेफ्ट में जो बैठे हैं, वर्किंग प्रेसिडेंट अनंत बाबू जी, हमारे अभी युवा कन्वेनर नहीं है, जनरल सेक्रेटरी जितिन बाबू, जितने भी है, और मैं स्वयं अशफाक पटेल आरपीआई स्पेशल पॉलिटिकल एडवाइज़र, आप लोगों से काफ़ी परिचित हुआ अभी। और कुछ विषयों पर बताना था कि डायरेक्ट फंडिंग को लेके जो राज्य में एक सबसे एक इम्पोर्टेंट क्रिटिकल लीगल एस्पेक्ट्स के मुताबिक जो समस्याएं चल रही थी, उसको लेके आरपीआई की तरफ से ये पहल हुई थी कि जहाँ पर हमको लगा कि डायरेक्ट फंडिंग जनजातियों के हित को प्रभावित कर रहा है, तो इसको रिस्टोर करना ज़रूरी है, क्योंकि स्टेट गवर्नमेंट के फंडिंग पर डिपेंडेंसी होना मतलब जनजातियों के डेवलपमेंट लेवल को प्रभावित करने जैसा होता है। तो इस दिशा में ये हुआ था कि कुछ दिन पहले ऑनरेबल फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी से हमारे पार्टी के अध्यक्ष और केंद्रीय मंत्री श्री रामदास अठावले जी ने खुद मुलाकात की, और जहाँ का जो भी काम का ब्यौरा था उनको हमने अवगत कराया, और उसके अनुसार उन्होंने निर्मला सीतारमन जी से ये पहल की है कि डायरेक्ट फंडिंग TTADC को दिया जाए। तो ये हुई थी और पॉजिटिव दिशा में है। और कुछ दिन पहले आप जानते हो कि सितंबर मास में हर एक्सेलेंसी ऑनरेबल प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया द्रौपदी मुर्मू जी आई थी, तो हमारे राज्य के युवा अध्यक्ष, पार्टी के अध्यक्ष श्री सत्यजीत दास जी उनसे व्यक्तिगत रूप से कोर्टसी मीट पे मिले थे राजभवन में अगरतला, और उसकी कुछ तस्वीर है यहाँ पर। सत्यजीत दास जी ने द्रौपदी मुर्मू जी को स्पेशली जनजातियों के विकास के लिए, क्योंकि स्वयं महामहिम राष्ट्रपति महोदया जनजातियों से आती है और उनका कष्ट और जो उनके डेवलपमेंट को अच्छे से समझती है, तो सत्यजीत दास ने प्रमुख रूप से उस मुलाकात में बात रखी थी। तो मैडम ने बहुत पॉजिटिवली उसके ऊपर बात की थी, बहुत होलिस्टिक डिस्कशन हुआ, और उसके बाद इस बात को इसलिए रखा गया क्योंकि फाइनेंस कमीशन ऑफ इंडिया ये राष्ट्रपति की अध्यक्षता में और उनके एड एंड एडवाइस पे काम करता है बजटरी एलोकेशन के हिसाब से, और आर्टिकल 280 को अमेंड करके 6 शेड्यूल में जो अमेंडमेंट लाना है उसका जो बिल 125th अमेंडमेंट बिल जो पेंडिंग है कॉन्स्टिट्यूशन का, जो अटका पड़ा है 2019 में, तो उसको लेकर काफ़ी समस्याएं आ रही है। तो हमने उसको अपेक्स लेवल पे एक्सपेडाइट करने का कोशिश किया है कि वो कॉन्स्टिट्यूशन ब्लेंड अमेंड हो जाता है तो उसको एक प्रॉपर दिशा में ले जाके यहाँ पर स्टेट फाइनेंस कमीशन का गठन हो के उसको एलोकेशन कंसोलिडेटेड स्टेट फंड में एलोकेट करवा के ये अपेक्स लेवल से यदि ये इनिशिएटिव होता है तो संभव है, वरना उसके अलावा संभव नहीं है। तो ये जब भी हमको लगा कि राष्ट्रपति महोदया फाइनेंस मिनिस्टर और पार्लियामेंट का जो बिल है वही इस दिशा में काम करेगा, तब जाके राज्य में TTADC का डायरेक्ट फंडिंग का मसला सॉल्व होगा। अदरवाइज हम कितना भी चिल्लाएंगे बोलेंगे तो कॉन्क्रीट एफर्ट उस दिशा में नहीं होगा तो कुछ नहीं होगा। तो पार्टी का एक सकारात्मक पहल ये था, एंड वी आर हैप्पी कि हम उस बात को वहाँ तक रख पाए। आने वाले कुछ दिनों में 19 तारीख को केंद्रीय जनजाति विकास मंत्री माननीय अर्जुन मुंडा जी से, 19 तारीख को जैसे अनंत बाबू ने भी अभी बताया कि उनसे मुलाकात होगी, राज्य के अध्यक्ष सत्यजीत दास जी, अनंत बाबू वर्किंग प्रेसिडेंट, मैं खुद भी, और माननीय अठावले जी राष्ट्रीय अध्यक्ष केंद्रीय मंत्री, हम खुद भी उनसे मिलने वाले हैं ताकि सही दिशा में इसके प्रयास सरकारी स्तर पर हो केंद्र के तरीके से। प्रॉब्लम क्या होता है कि अभी 5th शेड्यूल में सेंट्रल गवर्नमेंट का एक्सटेंसिव पावर है डिस्ट्रिक्ट काउंसिल एरिया में, बट 6th शेड्यूल में थोड़ा सा हैंडीकैप आ रहा है कि उनके एक्सटेंसिव पावर नहीं है। तो कहीं ना कहीं इसको ब्रिज करते हुए हम सब इंटीग्रेटेड वे में पार्टी की तरफ से
प्रेसिडेंट इंडिया, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, फाइनेंस मिनिस्टर, जितना भी हम प्रयास कर सकते हैं ताकि ये जो ब्लॉकेड है इसको हम ओवरकम करके जनजातियों के हित को हम सुरक्षित रख के उसको और एम्पावर करें। इससे कि सिर्फ जनजाति नहीं है, TTADC का मूल पर्पज जब भी गठन हुआ था तो जो नॉन जनजाति भाई लोग भी TTADC में जो रह रहे हैं तो उनके भी जो जितने भी ट्रांसफर सब्जेक्ट है वो भी तो अफेक्ट हो ही रहे, तो एक होलिस्टिक इंटीग्रेटेड यूनिफाइड हारमोनी रहेगा। तो उस दिशा में सारा RPI ने इसको स्टडी करते हुए एक बहुत पॉजिटिव होलिस्टिक वे में इसको अप्रोच रखा है और आप सभी की शुभकामनाओं से ये मैसेज हम दिल्ली तक पहुँचा रहे और ये पेपर, ये फोटो मैं आपसे शेयर करूँगा अलॉन्ग विद द प्रेस रिलीज। तो आपको टाइम टू टाइम हम अपडेट करते रहेंगे इस दिशा में, आगे के जो भी फ्यूचर कोर्स ऑफ डेवलपमेंट होगा उसको लेकर हम ये करेंगे। तो ये जनजातियों का एक बात तो हमने आपके सामने रखा और 1 और 2 नवंबर को जो डेपुटेशन दिया था आप सभी ने कवरेज किया है सिटिंग डेमोन्स्ट्रेशन, जिसमें रिक्रूटमेंट को लेके वुमेन क्राइम अगेंस्ट वुमेन, स्पेशली पॉइंट नंबर 1 में हमारा रिटर्नीज जो थे, मिलिटेंसी के रिटर्नीज जो है जिनके कुछ केसेस पेंडिंग थे तो उसको लेके हमने काफ़ी इनिशिएटिव लिया था कि वो केसेस विड्रा हो सालों साल से जो ऑलमोस्ट मोर देन 1.5 decade। तो मुझे खुशी है ये बताते हुए कि 133 जो उग्रपंथी भाइयों के जो रिटर्निंग भाइयों के जो केसेस पेंडिंग थे, तो मैंने आज सवेरे ऑनरेबल डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस से बात करके अभी कुछ समय पहले कंफर्मेशन लिया है कि आउट ऑफ 133 ओनली 23 केसेस आर पेंडिंग आफ्टर वी टुक द इनिशिएटिव। हमने उसके घेराव भी किए, बहुत डेपुटेशन भी दिए एंड वी आर पॉजिटिव दैट द पुलिस डिपार्टमेंट आर क्वाइट पॉजिटिव इन इट और बहुत एक्सपीडाइट किया उन्होंने हमारे इंटरवेंशन के बाद एंड वी आर पॉजिटिव कि ये हो जाए। अब 23 केसेस भी मैं चाहता हूँ कि स्पेशल ब्रांच के जो नोडल ऑफिसर है और DGP साहब की अध्यक्षता में पुलिस का ये सकारात्मक प्रयास पूरा 100% सफल होगा। और JRBT का हमने प्रमुख रूप से एक रखा था पॉइंट नंबर 7 में कि 3 महीने के अंदर ये रिक्रूटमेंट शेष हो, तो मैं धन्यवाद देता हूँ राज्य सरकार को। 30 तारीख को JRBT का ग्रुप से ग्रुप डी का रिजल्ट आया है, बट एक छोटी सी आशा करते हैं RPI की तरफ से कि जैसे पॉजिटिव स्टेप लिया है, रिजल्ट डिक्लेयर किया है, तो बचा हुआ रिक्रूटमेंट को जल्द से जल्द कर दिया जाए तो हमारे राज्य के युवा वर्ग जो है बेरोजगार भाई बहन है उनको एक राहत मिली। और मैं धन्यवाद देता हूँ राज्य सरकार को कि जो जो हमको जनहित में लगा और आप लोगों के माध्यम से, जनता के माध्यम से जो भी RPI को पब्लिक इंटरेस्ट में जो भी लगता है हम उसको रेस करते रहेंगे और ऐसे ही आप लोगों का सहयोग देते रहिए ताकि हम अपनी बात को बुलंद तौर पर रख सकें। आपने JRBT के बारे में बोला, बात कर रहे हैं। सिंस आई एम नॉट अ पार्टी, आई एम नॉट अ पार्ट ऑफ दैट कोऑर्डिनेशन, आई एम नॉट अप्राइज अबाउट व्हाट इज द प्रेजेंट डेवलपमेंट, बट होपफुली जैसे कि हमने माध्यम में आप लोगों के माध्यम से देखा है कि रिप्रेजेंटेटिव्स ने जब भी ब्रीफिंग किया है तो एक यूनैनिमिटी यही समझ में आ रहा है कि देयर डिस्कशन इज गोइंग फर्दर और उसमें प्रोग्रेस होना बाकी है। तो इतना ही मैं बोल पाऊंगा एज ऑफ नाउ कि वो सकारात दिशा में हो तो हमें भी खुशी बहुत ज़्यादा। सर मेरा प्रश्न ये है कि आपने जैसे देखा कि 10,330 ने पिछले दिनों भी उन लोगों का जो है कुछ लोगों ने मिलके मानवंदन किया था, फिर अभी आने वाले 16 तारीख को भी आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करके उन लोगों ने बोला जो मनोरंजन मंच में बैठे हैं वो लोग कुछ कार्यसूची ग्रहण करने वाले हैं, तो आपको क्या लगता है कि इससे सरकार को कुछ पॉजिटिव और सकारात्मक कुछ स्टेप्स लेना चाहिए था पहले ताकि उन लोगों को ये सब झमेले में कुछ पढ़ना नहीं चाहिए था, तो जो आज वो लोग पढ़ रहे हैं तो उन लोगों के 2 दिन पहले आपने देखा था कि TET के जो कैंडिडेट्स हैं STGT के उनके ऊपर भी लाठीचार्ज हुआ था और उनमें से एक महिला ऐसी थी जो कि प्रेग्नेंट थी उनके ऊपर भी लाठीचार्ज हुआ है, तो इससे क्या सरकार का छवि खराब नहीं होता क्या? सर आप क्या कहना चाहिए? देखिए इसको हम थोड़ा सेपरेट करके बात करेंगे। फर्स्ट थिंग आपका पहला सवाल है कि इस दिशा में जो 10,330 के भाई बहनों का जो होना है तो ऑब्वियसली ये सरकार की तरफ से ही प्रयास है, सरकार ही देने वाली अल्टीमेट बॉडी है और सरकार के तरफ से ही इसका एक्सपेक्टेड सॉल्यूशन है। अभी जो स्टेक होल्डर जो कुर्सी पे बैठे हैं वो एक्चुअल स्टेक होल्डर जो अफेक्टेड पार्टी है उनसे बात करते हैं, तो इसमें सकारात्मक दिशा में यदि कोई सॉल्यूशन आता है तो इट्स मोस्ट वेलकम और हम तो दिल से चाहेंगे कि किसी को भी अपना जॉब रिस्टोर हो, लाइवलीहुड मिले। हर इंसानियत का काम है कि वो इंसानियत को जिंदा रखे। आपको क्या लगता है कि ये पॉसिबल है? सी आई एम नॉट अ लीगल एक्सपर्ट टू कमेंट ऑन इट, बट एज अ ह्यूमन बींग आई वुड डेफिनेटली बी कंपैशनेट एंड आई वुड से दैट यस दे शुड गेट द जॉब। वेल देयर आर मेनी लीगल स्टेट ल्यूमिनरीज इन द स्टेट, वेल दे कैन गिव मोर एलैबोरेट आइडिया ऑन इट एंड अल्टीमेटली द स्टेट लाइज ऑन द हैंड्स ऑफ द पावर बियर्स, those who are controlling. I am a layman, I am a common man like you.
The people who are holding authority, RPI is not in power. The people who are holding authority are the one to say in a better position what they would like to see and how they would like to see the things. Sir, whether awam bhai jeng aro fix baiya jeng ojon munna jibai jeng malai nai jin president jin national president social justice minister ramdas ata oli bol jeng no suba nai je suba omo simiya 35 bochor jini edp bai tnb bai edp NLFD, KNK, NLFD, Montreal Group by Angongo, Ekot Family, Tabu, Portfolio. Get to Bakal Sapapo, get to Pai Nai, Abdo, Obsolete Mova, Abu Koke, Egnavan Kawasi, Angorno, Segango, City the Money Bagui, Brooks Hatabisi and Sitirka, subject to Inet. I say this is in the Sun, Moor Power Edition, like Police Force Edition, I am going to get for issue. Introduction of the general and family, and then I can take a moment in that. I'm not half the item missing on Lamacasano is a little night. Half the item missing for a city and Utoka. Urbans of Bokorko, Pilit Visu, Edison Division Ganga, Bo, Edia 39, Uncle Edison for the night. This is the show. I was a high school from Edison Sorker by Fibra Government. सरकार मिली वार तो मार खाई नहीं कोक मार सवाई नहीं कैसे वार सब खाई पर मार सवाई नहीं ले न तो बताए हम एडीसी ने देवती शिव भाई मार नहीं एडीसी ने मैप पे क्या ताई बरो हम तो पुलिस का सरकार ते कैसे कंपनी सरकार ते पुलिस पुलिस भाग नहीं बरो तिब्रा गवर्नमेंट ताई सेंट्रल गवर्नमेंट ने प्रोविजन लगाई अब ते इसका कैसे बोल बात सीमित हो गए कैसे क्या एडीसी डिलीमिटेशन अब तो उनके उनको खा गते कैसे आ गए एडीसी ने मूर पावा बोलो आलो सावगा चीन आ गिनो एडीटीएन भाई ते टीएन भी भाई चीन भी तो वो मूर पावा तुमने मार बनाया एडीसी वो डायरेक्ट खांदी हूँ मिसो तब पॉलिटिकल बोल था मैंने आई मूर पावा और इधर इंडिया डायरेक्ट खांदी में चल दिया तब उसकी पीएम रोगे तिपुरा लग गिरा तिपुरा लेन सानी जोगा कांग्रेस लोग सानी जोगा चीनी मौत हबु सानी जोगा तब उसकी मुसानी जोगा अब डायरेक्ट खांदी में ही अपन बगैर बोल रहा था वो ना बुम है कैसे क्लेरिफिकेशन होगी ग्रेटर तिब्रा लेंडा अंकल साका बोल चीनी साफ़ भाई तू इन्हें चौथा दिन बगैर नहीं ऑलरेडी कैबिनेट तो पास पाई नहीं बोल दिल्ली रहा था तब दिल्ली वो मुठभेड़ रहा था तब उतने कैसे क्या इतना समझ पर इन्हें लाइन परमिट अब बोल ऑलरेडी तब खुमो रहा था पॉलिटिक्स में तो पड़े से चीनी सीजन पड़े से आंध्र खेजा पड़े से पड़ता दिल्ली वो एक होम आंध्र से कितने रोमन तब की मुठभेड़ रहा उसां तो मनी भूख चकता निकलेंगे ना हमारे मामले में इनका एक पॉलिटिक यूएफ बच्ची होते हैं सुन आसाम बड़ी सामनाई ताकासला सामनाई गोलाबाद इस सामनाई सुन हमारे क्या अमर बुरु सामनाई अबुरिया से अबुरिया कहना क्या सुन गुड़बा गुड़ सुन गुड़बा सामनाई राजा था ना उसने सुन गुड़बा सामनाई तम चीनी विधानसभा चीनी रिटर्निंग से जो विकिरण को फंक्शन ऑनलाइन को जो देवरों फंक्शन ऑनलाइन को देवरों फंक्शन विधानसभा था ना वो विधानसभा था यहाँ पे इन्हें वो तीसरा जगह तो वो अब हम बोलें चुन ताकि ते बात ना है असम बोले आज ना ने दिया आज बिसी तब मुक्त टॉप हो दिया बिसी तंग करेंगे सला आरे ने थामे बिजनेस करने आरे ने वैसे ने वो बिजी में जोड़ लिखा है वो जोएल लोकन वो सीन जाकी ना उनको पास तो वो सीन माइनर पर किन पास है वो तो डांजल बिजी तंग करी आंग आधे तंग कर दूं सरे बोंगा मत आखाई तो चीनो जे टीवी पे सी ये रिटर्न नहीं आओ वो कौन हो गया आओ भाई या अगर ना बिसी ने तो बहुत बेकार था ये सब कहीं तो ऐसा कहीं तो बहुत बिनी बहुत कहीं बिनी लोग बहुत बिजी बिसान का बस बहुत बिजी बिसान तुम अंग आज भी था का आज तो तेरे ना ने मेंबर से बिसत तो चीनी बनाई आज भी चीनी चीज़ तो इस फाइ रिटर्न इस इंगंग का तब तो साकी दिमाग से बादे आज हजार इलेक्शन इशू आला था इलेक्शन इशू आला था सालमानी आला था
আবাম বাগানে চিনি কোনো এফেক্ট গিয়া নর যে কোনো হক আতাল পাতাল খাদি চিনি অতি তি হয়ে গেছে কোন দিন পাইয়া আবার শুনি ব্যাপক মেম্বার 20,000-25,000 চিনি মেম্বার কম আবার শুনি সাজা চিনি কব মাইনাস নুন বিজেপি পাইদি নুন কংগ্রেস পাইদি নুন মতা পাইদি নুন আজকাই পাইদি এখন সে তি হয়ে বেশি চিনি দাবি নাকে হব বিজ্ঞান কথা চুন মতা তম্পা না চুন जुदा जुदा लामा तेखे लुकु हामक्रनि सामुं ख्लाइ तंगो आबहायनो हाइजामारा आर डी ब्लकनि बिसिं खबजाक एकनं सिमना तकमाकारि आमचियो ख्रिस्टान तंथनि लुकुरकनि बागै सिमानुं थाय रेखा गोजाम एमएलए ब्रिसाकेतु देबोरमा बायथनि रांबाय ते सिमालुनो चेंसेवैरिना बागै स्रांसालो थायो बेरायनायखा गोजाम एमएलए ब्रिसाकेतु देबोरमा लगि मानजाखा एमडीसी रविन्द्र देबोरमा खबै कुबुनि रक जे सिमलां जेटा कतालखाय उमते हायखै तांजाकमानि अब साबनि उद्दुगतै तांजाखा साबो खायदे दजाक दङ ओसाम अब तो जों तो जतन सेमानो सिमालुं तो गोबांमा धर्मनि गोबांमा पाठ दङ हिन्दु रखाय साधारणतः যারা হিন্দুস্তান হিন্দুর বড় কংসা জায়গা কাইসা থাপা অনুসব তো হচ্ছে খ্রিস্টানিতি খ্রিস্টানকে বড় ফব বৈষ্ণবর ফব ইংকাই তাবু চিনি আর মাসিন্দি খর বেপ্টিস চার্চ এজমার বেপ্টিস চার্চ বড় কাছে আরো জায়গা পাইয়েই বড় ঘর এসে সিমালং সামকা সিমালং যত বড় তো সিমালং কেব কিরি যাগ কেব মানে লামা গানাও হাই সাজে গেঙ্গো গে অবন নাইথক খাইজানি বাকি সীমালং বরক থিথমা পরে অর তাই কে বতং যা আও চিনি বখাসে কি মানে গাই অর কে বতং যা থৈমানি পরে বিঞ্জি লামা সখাং গাই বিঞ্জি ফলা তম বতং কই গে তাবু চিনি অরনি চিনি বেপ্টিস নি যারা অর বিলিভার্স রক বিশ্বাস খাইনে রক বরক চিনি বরমনাং এম এল এ তাও তো এক্স এম এল এ বড় ডিমান্ড খাইগা স্যার সুন্দর কেসা অর বাউন্ডারি রুবই নাইথকারি নাম যে বেন এন্ড দেন এম এল এ ফানি তো গবং মানে মন্দির খাই মানো সিমালং খাই মানো গবং মা জায়গা সিমালং খাই খা হ্যাঁ ব্লক বো খাই মানো অব চিনি সদর হেজামারা ব্লক বিশিং অমর কেসা নাইনের মতো সিমালং যে নুমানি তাক জোড়া বাউন্ডারি টাউন্ডারি রিজার্ভ নাইথক অর খুম তুম কাইজেনাই সিমালং হিমপানো যেটা নিনি চেন্নাই রগ থাকাঙ্কাই তামিলনাড়ু রগ থাকাঙ্কাই চুনুক শিলং রগ থাকাই মিজোরাম থাকাঙ্কাই সিমালং তামনে হিন সাইজমানিয়া নখলাওছি সিমালং এত নাইথকাই তুনি বরক গাই অমা হাই খেলাই না কাইসা প্রজেক্ট রম কাছি নি এম এল এ আফ্রু এম এল এ যখন তংপ্রু খানা অবনি দোকলাম ফিও রিজাংনাই এমনি তো সিমালং তো অনেক দিন অনেক বছর ধরে নর বরক খুবই তোমা হাইপানো খানা অবন তেরতই কাছা প্রোগ্রাম বিশিনতই খানা সঙ্গর দুইটানি সময় অবন দোকান ফেবর জানাই গাবন বাদে বেলাকে হামবাই মারো চিনি এম এল এ অম হাইকে বিন কবং মা যে করিং করিং জায়গাও কবং মা প্রজেক্ট যে খাই তঙ্গনি আবর সুন নুখা খুব কাহাম গেন খাই জাগাই তঙ্গ গাই তাইব ভবিষ্যৎ তাইব বন ঈশ্বর বসুবাথু তাইব ফান্ডুথু চিনি বরক দফানি বাকি সামু খাইজানি যে বিনি যে মানসিকতা বিনি যে মেন্টালিটি আগে তাই কাম তুম আম্বাসা ব্লক নি লোয়াজি মুম্বাই গ্রেটার ত্রিপুরা লয়েন আওয়াই মুম্পান্দা সংসা জাখা আম্বাসা নি গান্ধিতিশা আমচাইয় 47 আম্বাসা ব্লক নি লোয়াজি মুম্বাই গ্রেটার ত্রিপুরা আওয়াই মুনি হাতি পানা সংসা জাখা আম্বাসা নি গন্তা ছড়া আমচাইয় পান্ডা মঞ্জাকা তিতিয়েডিসি রিমবেদিনি ইএম চিত্তরঞ্জন দেববর্মা ওয়াই টিএফ দলাই তাংফাং পরিতোষ দেববর্মা ত্রিপুরা মথা ব্লক আম্বাসনি তাংফাং প্রদীপ রিয়াং খবৈ কুবনি রক
जुदा जुदा थंगरिंग बदल रो कॉक्सिल चाओ तीप्रा मथा होदा दोखन सिकागो फिया तीप्रा सिरिजन फेडरेशन चेंगी रिमानी आबो स्राइ स्राइ फुनुक मानी रिखा तीप्रा मथा काशा दोफा होदा नि बागै सिमी कॉक्सया हासनी जतो होदा दोफा सिक्लुजाक उस्तुजाक बरोकनी हामकनि बागै सामुं खलाय तीप्रा मथा हनि साका ईएम चितनन देबरमा हमाय तिनी घंटा सराबो काशा चिकनसा कुथुमु ओ कुथुमु गो मंदक फैक्या और वाई टी एफ डिस्ट्रिक्ट इनका दौरमा सेंट्रल सेक्रेटरी सरोजी वाई डिस्ट्रिक्ट इंचार्ज दौर गुना गिरीजे बर्मा ब्लॉक प्रेसिडेंट डॉक्टर वाई टी एफ की मथानी जतन और फायमजा फैक्या हम इगनसा मीटिंग आनी पैसा जगह से आंकी सामान जे कतर कतर जनसभा तो फैक्या हमको बुनी मकल लाइ जतन से नांगकुक मानी हिंकाय अमती लाइए पारा विशिंग बेसांग हाबई चीनी कक न तीप्रा मथानी जे नाहार मूंग तीप्रा मथा जे तब तब लाइ हाब पीड़ाई मैं कि तीनी चुनाव सामान चुनो थांनाय सालनै सालथाम सिगां तीप्रा सिटीजेंस फेडरेशन क्लाइमेट बिशिंग जों जुन जे सेजानाय रो सामानी जे तीप्रा मथा तीप्रा सानी बिशिंग सिमिसे सामुं तांगो तीप्रा सानी बागै सिमिसे बर' गुवानसुक हि सामानी अबन जों राहिबन तीप्रा सिटीजेंस फेडरेशन सिनामानी बिशिंग गठन खालामनो बिसिं फै जों प्रमाण फ्लायरिखा जिनि दफानि बागै सिमि तीप्रा मथा सामुं तांगिया तीप्रा सानि बागै सिमि तीप्रा मथा सामुं तांगिया तीप्रा मथा बुवाग्रा नि बिसिं फै जत दफानि बागै सामुं तांगो आबो जोंनो आबोनि बागै जे बर' सेजामानि अ सेजामानि न जों उनखौ प्रमाण फैगोन बे तिनि अर जोंनो जे पक्षानो जों जतन साखा जों कुनु जाति गोष्ठीनि बिरुद्धैया धर्मनि बिरुद्धैया जों जत जाति गोष्ठीनि बर'नि सांविधानिक अधिकार जे दंमानि आबनि बागै जों सायथि अखनाय ताय तीप्रासानि जे मानथाय सांविधानिक जे अधिकार जेटा जों दाबि खालामनि ग्रेटर तीप्रालेन्ड आर्टिकल 2, 3 and 4 अफ दि इन्डियान कन्स्टिट्युसन अबनबो जों याकारिया जिनि कर इस्यु जे दंमानि न याकारिया तामनिबा जों कर इस्यु नथिसे जों सामुं तांगनिबा ओ कर इस्यु नतीबी कक सलैनकाय फाइने साल रगब जो जत एडिसी विलेज जत बुथ एलका सारा त्रिपुरा गनांग जानी जानी मानथुई जानी जानी आमसायो जे बड़ दायित्व रिजाखा रेसपन्सिबिलिटी रिजाखा जतन थांगी दंग इस्यु तीबजाकनाय ओ इस्यु रगब त्रिपुरा सिटीजेन फेडरेशन ताय त्रिपुरा मथा गदालै तामनिबा TCF तीप्रा सिटीजन फेडरेशन आबो तीप्रा मथानी कैसा बसा ब्रांच और ब्रांच बाय मेन जे सहीबन बुफांग आबो कदाल सामू तंगना जत दफा जत बेजे बगे तीप्रा मथा सामू तंग यांगो वाई टी एफ दल हांको तंगफांग परितोष देवर्मा साका तीप्रा सरक कमाना नाई तंगी तंफानो ताबुक बकिसा मिसा रंग बाय वाक मासा पुन मासा खिथाई नक खुंसा माननी बाय फेम लोग जगह कमावी तो हने तुर तुर के माना नहीं खा ताकुरा मरता मुनि श्री सिंबात भुखुरा मरता मोहन सुगीत चिनिहा चिनिहा मानथाय सप्ताय बजाखाव दंनाय
विशालगढ़ चिंगफेरंग हावानक बुसकंग बाजबाई इको मालकुंग थुताई लाइए खरकतम शाक दुखु मानका पातिका स्रांग सालो ककतमाओ शैमानका ती आर 07C0548 लंबनी इको मालकुंग सुना मरनी आगो तला फाइसिंग फाइ तोमनी विशालगढ़ चिंगफेरंग हावानो आमचे सक पैके बुसकंग खोंसा लोई मालकुंग बाथाजाक तोमान नुगै बाथागै रेखा इको मालकुंग ब आबनि लगि लगि दबै चालक जाक बास मालकुंग फाइ थुताई फाइके इको मालकुंग कासाजा खरकतम शाक दुखु मानका बरकनो आगरतला जीबीपी शेखम नगर हजाका यांगो बास मालखुंग बाई थुताई जागै इको मालखुनि उंकुलकते बिस्कां बाबाइने बाइक्रबै थांका हनै साका इको मालखुंग सनाय ओय सामने एकटा माल गाडी दारै आसिलो एर आगे आरो गाडी दारै न आसिलो तो आमीओ तारैसि बास आइ पिसंदे बारी मरसे कुन जगह ते कोइ जाइते आसलन हमरा सुनावर ते आगरतला जाइतेसि बासटा बासटा उदु ते गाइत आसिलो अरकि गठणा कुन कने गठणाटा एखने गांडुबे विशालगढ़ गांडुबे सामने तापस जरा